तो देखिए महिंद्रा अर्जुन नोवो 605 DI आई है, जिसे कि आप बिना क्लच से भी यहाँ पर आपका रिवर्स गियर लग जाता है। देख सकते हैं आप, इसके भी इसका रिवर्स गियर लग रहा है, जैसे कि आप देखें। आपको आगे कर दो बिना क्लच के, जैसे कि सोलिस वाले बताते हैं कि बिना क्लच के। सर क्लच पे से पैर हटाइए आप, फिर लगाइए। देख सकते हैं आप यहाँ पर ये फॉरवर्ड है, अब रिवर्स हो जाएगा। ये रिवर्स हो गया। फॉरवर्ड, थोड़ा फॉरवर्ड चलाइए सर। ये फॉरवर्ड जा रहा है बिना क्लच के। अब रिवर्स कीजिए सर बिना क्लच के। ये देखिए बिना क्लच के रिवर्स जा रहा है। देख सकते हैं आप, अर्जुन महिंद्रा कंपनी की तरफ से आने वाला अर्जुन 605 है, जो कि बिना क्लच के भी रिवर्स लग जाता है।